نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في كلام الحكمه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد واصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه تمام عاشقان مصطفیٰ سے گزارش ہے کہ بلند آواز سے بارگاہ رسالت میں حل کیے خدمت پیش کیجیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلى آلک وصحابک یا سیدی یا شفیع المذنبین ان کی آمد کے پھر تذکرے چھڑ گئے ان کی آمد کے پھر تذکرے چھڑ گئے ذکر میلاد پھر دل لبھانے لگا گلستان گلستان بہار آ گئی چمن کا چمن مسکرانے لگا انتہائی عزت و احترام کے لائق برادران اسلام آپ اور میں خوش بخت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل کے لیے ہمیں منتخب فرما لیا ہے۔ برادران دیوگار، یہ کوئی عام بات نہیں ہے، یہ بڑی خاص بات ہے کہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے نصیب ہوتی ہے جسے اللہ پسند فرماتا ہے، اور یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ آدمی کو ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل نصیب ہو جائے۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں انجمن غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کجدی کے دوستوں کو کہ جنہوں نے سرکار کی اتنی خوبصورت بزم سجائی ہے، اور ان والدین کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ اولاد عطا کی ہے، جن کے لبوں پر محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ترانے موجود ہیں۔ برادران دیوگار، یہ ایک سعادت ہے، آپ احباب سے گزارش ہے کہ مجھے دو سال تین سال پہلے یہاں آنے کا اتفاق ہوا اور آج دوسری مرتبہ یہاں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے، تو پہلے سے بہت ہی بہتر آپ کا پروگرام ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ مزید جیسے جیسے ان دوستوں کے تجربات ہوتے جائیں گے یہ پروگرام نکھرتا جائے گا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ احباب ان نوجوانوں کا حوصلہ بڑھائیں، ان کی جانی مالی مدد کریں، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک ہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ زندگی ان کی رکھے اور تا دیر رکھے اور یہ سرکار کا ذکر کرتے رہیں، اور اگر ہماری زندگی ختم ہو جائے تو پھر بھی ہمارے لبوں پر ذکر مصطفیٰ ہی جاری رہے۔ سامعین اکرام، مختصر لمحوں کے اندر ایک دو باتیں آپ کے گوش گزار کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ہم اہل سنت ہیں اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ حضور باعث تخلیق کائنات ہیں، حضور وجہ سکون کائنات ہیں، حضور اصل کائنات ہیں، اور یہ بات میں ایسے نہیں کہہ رہا، میرے پاس دلائل موجود ہیں، یہ تو سب کو پتا ہے۔ جشن آمد مصطفیٰ کی محفل میں جلوہ گا رہے ہیں اور ساری کتابیں بھری پڑی ہوئی ہیں، چاہے وہ نصاب کی ہوں یا غیر نصابی ہوں، چاہے وہ سیرت کی ہوں یا حدیث کی ہوں، کہ 12 ربیع الاول کا وہ مقدس دن تھا جب رات جا رہی تھی، دن آ رہا تھا، اور محمد عربی اس دنیا کے اندر جلوہ گر ہوئے۔ لیکن برادران دیوگار، یہ حضور کی بعثت کا وقت ہے، یہ حضور کی ولادت، ورنہ حضور کی اصل کیا ہے، حضور کی بنیاد کیا ہے، یہ بات جب ہم حدیث کی کتابیں اٹھاتے ہیں تو ہمارے سامنے آتی ہے۔ حضرت جعفر بارگاہ رسالت میں حاضر ہوتے ہیں، یا رسول اللہ مجھے بتائیے کہ یہ
کائنات کیسے بنی؟ میرے نبی بیان فرما دیتے ہیں، فرمایا ہے میرے محبوب مجھے بتائیے آسمان کیسے بنا، میرے محبوب بیان فرما دیتے ہیں، کہا یا رسول اللہ بتائیے زمین کیسے بنی، میرے محبوب بیان فرما دیتے ہیں، جب ساری باتیں پوچھ چکے عاشق کے دل کی تسلی نہیں ہوتی ہے، وہ کہتا ہے یا رسول اللہ یہ ساری باتیں تو ہو گئی ہیں لیکن مجھے یہ تو بتائیے کہ ساری کائنات سے پہلے رب نے کسے بنایا؟ کیا پوچھا ساری کائنات سے پہلے رب نے کسے بنایا؟ سرکار فرماتے ہیں جابر مجھے رب کی عزت کی قسم، ساری کائنات کی تخلیق سے پہلے رب نے اپنے نور سے میرے نبی کے نور کو پیدا فرمایا ہے۔ اور چونکہ آمد مصطفیٰ کی محفل ہے اس لیے میں اپنے آپ کو اسی آمد پر محدود رکھوں گا۔ برادران دیوبند، یہ پہلی حدیث آپ کے سامنے رکھی، بہت سی کتب حدیث کے اندر یہ حدیث موجود ہے لیکن بات تو وہ ہوتی ہے نا جو غیروں کی زبان سے بھی نکلے۔ یہ حدیث مبارکہ میں اپنی کتابوں کا حوالہ نہیں دے رہا، صرف ایک کتاب جو غیروں کی ہے، جو مخالفین کی ہے، جو کہتے ہیں حضور نور نہیں ہے، نشر و تیب فی ذکر حبیب، مولانا اشرف علی تھانوی اپنی کتاب کے اندر یہ حدیث لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں سردار نے فرمایا جابر مجھے رب کی عزت کی قسم ساری کائنات کی تخلیق سے پہلے تیرے رب نے تیرے نبی کے نور کو پیدا فرمایا ہے۔ اور برادران کی وقار، پھر ایک اور حدیث مبارکہ ہمیں روایات کے اندر ملتی ہے، امام رازی لکھتے ہیں، ابن کبیر لکھتے ہیں، ابن کثیر لکھتے ہیں، سارے محدثوں نے یہ روایت نکل دی ہے۔ وہ فرماتے ہیں ایک دن جبریل بارگاہ رسالت کے اندر حاضر ہوتے ہیں، سرکار توسل فرماتے ہیں، کہتے ہیں جبریل جب بھی آتے ہو رب کا پیغام دے کے واپس چلے جاتے ہو، آج کوئی گفتگو نہ ہو جائے، آج کوئی بات چیت نہ ہو جائے، کہا یا رسول اللہ فرمائیے اس سے بڑھ کر کیا سعادت ہو سکتی ہے کہ میں آپ سے مخاطب رہوں؟ سرکار نے فرمایا جبریل یہ تو بتا تیری عمر کتنی ہے، جبریل مجھے یہ تو بتا کہ تیری عمر کتنی ہے؟ جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ جب رب نے مجھے پیدا کیا اس وقت ماہ و سال موجود نہیں تھے، اس وقت یہ گھڑیوں کا تسلسل موجود نہیں تھا، فرمایا پھر تمہاری عمر کا اندازہ؟ کہا یا رسول اللہ ایک مجھے اندازہ ہے کہ جب میرے رب نے مجھے بنایا میں اپنے رب کی عبادت کے اندر مشغول ہو گیا، میں اپنے رب کی عبادت کے اندر مشغول ہو گیا تو پھر میں کیا دیکھتا تھا؟ اور کوئی چیز تو نظر نہیں آتی تھی، عرش اعظم سے ایک ستارہ 70,000 سال کے بعد طلوع ہوا کرتا تھا، اور جبریل کی عمر کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ اس ستارے کی زیارت میں نے 72,000 مرتبہ کی ہے۔ ایک ستارہ عرش اعظم سے 70,000 سال کے بعد طلوع ہوا کرتا تھا اور اس کی زیارت میں نے 72,000 مرتبہ کی ہے۔ میری سرکار نے تبسم فرمایا، کہا جبریل اگر آج اس ستارے کو دیکھو تو پہچان لو گے، اے جبریل اگر آج اس ستارے کو دیکھو تو پہچان لو گے، یا رسول اللہ 72,000 مرتبہ جس کا دیدار کیا ہے اسے کیوں نہیں پہچان لوں گا؟ سرکار نے اپنا امامہ شریف اپنی جبینِ نیاز سے اٹھایا، کہا جبریل ذرا ادھر تو دیکھو، جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ مجھے رب کی عزت کی قسم جو ستارہ آج پر چمکا کرتا تھا وہ تو آپ کی جبین کے اندر چمک رہا ہے۔ اب آگے سنیے، یہاں بات ختم نہیں کی، سرکار نے کہا جبریل میں واقعتاً اللہ کے قرب خاص کے اندر اللہ کی عبادت کیا کرتا تھا لیکن میری عمر کا تم اندازہ لگانا چاہتے ہو تو سنو، میں حائض نہیں ہوا کرتا تھا، میں جب قیام کی حالت کے اندر ہوتا تھا تو مجھے دیکھ لیا کرتا تھا، جب میں رکوع اور سجود کے اندر جاتا تو مجھے دیکھ نہیں سکتا تھا، 70,000 سالوں کے اندر میری ایک رکعت پوری ہوا کرتی تھی۔ اور یہ تو سنیوں کا عقیدہ نہیں،
है, उसके अंदर लिखा हुआ है कि रब ने नूरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आदम की तकलीफ से 36,000 साल पहले तकलीफ फरमाया था। ये इंजील बरनबास के अंदर रवायत मौजूद है। और बिरादरान दीनदार, फिर देखिए कमाल हमारे आका के नूर का, जब आदम की तकलीफ हुई, जब आदम की तकलीफ हुई, अल्लाह ने जमीन को बनाया, फरमाया कौन? ये भी बड़ी अजीब बात है, जमीन को फरमाया कौन? कुरान कहता है फयकून, अल्लाह ने सिर्फ कौन कहा जमीन बन गई, अल्लाह ने कौन कहा आसमान बन गया, अल्लाह ने कौन कहा नबातात जमातात बन गए। लेकिन जब आदम की तखलीक की बारी आई, अल्लाह ने कौन नहीं कहा, अल्लाह ने कहा फरिश्तों जाओ मट्टी ले आओ, वो मट्टी लेकर आए, कहा जाओ पानी ले आओ, वो पानी लेकर आए, कहा इसे कूदो, इसे सख्त करो, सख्त हो गई, कहा अब इसके आजाद को बनाओ, इसके चेहरे को खूबसूरतियां अदा करो, इसे हुस्न अदा करो, इसे कमाल अदा करो, इसे जमाल अदा करो। मैंने सवाल कर दिया, या अल्लाह जब इतना बड़ा आसमान बनाया तूने इतना तरद्दुद नहीं किया, कहा कौन वो बन गया, जमीन बनाई कहा कौन वो बन गई, आदम का छोटा सा जिस्म बनाना था तूने इतना तरद्दुद क्यों किया, कहा लोगों तुम समझते नहीं हो, ये शक्ल मैंने महबूब को अदा करनी है, इसलिए इतनी खूबसूरतियां इसको अदा की है, इसलिए इतना हुस्न इसको अदा किया है। बहरहाल आगे चलते हैं, वक्त मुख्तसर है। जब आदम के जिस्म के अंदर रूह दाखिल करने की बात आई, जब आदम के जिस्म के अंदर रूह दाखिल करने की बात आई, तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया दाखिल हो जाए इसके अंदर, रूह सवाल करने लगी, रवायात के अंदर कसीर ने लिखा है सवाल करने लगी, या अल्लाह मुझसे क्या पता हो रही है, किस काल कोठरी के अंदर मुझे बंद करना चाहता है। अल्लाह ताला ने कहा तू नहीं अंदर दाखिल होती, कहा या अल्लाह अंदर अंधेरा है, भूख अंधेरा है। अल्लाह ने नूरे मोहम्मद अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत आदम की जमीन के अंदर रखा, आदम का सारा जिस्म रोशन हो गया और रूह अंदर दाखिल हो गई। यहाँ एक सूफिया की बात करना चाहता हूँ, उलमा यहाँ पास हो जाते हैं, मैंने जितनी किताबें पढ़ी, मैंने जितना उलमा के पास इस सवाल को दोहराया है, उलमा यहाँ पर जवाब दे जाते हैं। मैं अपने हुजूर दियाउल उम्मत के पास भी बैठा, मैंने कहा हुजूर मुझे बताइए आपने किताब की तफसील लिखी है, मुझे बताइए कि ये रूह चीज क्या है। जिसम का तो हमें पता चल गया कि ये मुजस्मा है, आग का, पानी का, आग है, रूह क्या चीज है। रूह के मुतल्लिक को लगा सिर्फ इतना बता सकते हैं जो कुरान के अंदर है, 15 सिपारे के अंदर है, अर रूह मिन अम्रे रब्बी, रूह अल्लाह का हुक्म है, रूह अल्लाह का इज्न है। यहाँ उलमा खत्म हो जाते हैं, वो कहते हैं बस रूह अल्लाह का हुक्म है, रूह शादी करते हैं उसके लिए दुआ करवाते हो। अल्लाह ताला ने जब जिस्म आदम को तामीर किया ना, तो अल्लाह ने जिस्म आदम पर दम किया, अल्लाह ने जिस्म आदम पर दम किया, और वो दम ही रूह है, वो दम ही रूह है, वो दम ही इज्न है अल्लाह का, वो रूह है। मैंने कहा वो दम, हम तो उलमा तो जाते हैं सुभान अल्लाह के विर पढ़ के फूंक देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ के फूंक देते हैं, कुलवल्ला शरीफ पढ़ के फूंक देते हैं, सूरह इखलास पढ़ के फूंक देते हैं, ये सारी दुआएं या अय्यूह या कय्यूम का विर करके फूंक देते हैं, लेकिन ये तो सारे जिक्र अल्लाह के हैं, अल्लाह तो जिक्र करने से पाक है। दाता साहब फरमाते हैं अपनी किताब के अंदर, वो कहते हैं तुमने कुरान नहीं पढ़ा, अल्लाह एक काम करता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, अरे अल्लाह जब से है वो अपने नबी पर दरूद पढ़ता है, और अल्लाह जब तक रहेगा वो अपने नबी पर दरूद पढ़ता रहेगा। और तकलीक आदम से पहले अल्लाह ने जितना दरूद अपने महबूब पर पढ़ा था, तो आदम के जिस्म पर दम किया तो आदम के जिस्म के अंदर रूह आ गई। ये हुजूर के दरूद की बरकत है जो आदम के जिस्म के अंदर रूह दाखिल हो गई। फिर मैं लंबी बात नहीं करना चाहता, मुफस्सिरीन इस बात पर मुत्तफिक हैं, आदम की तौबा नूरे मुस्तफा की बरकत से कबूल हुई, नूह अलैहि सलाम की कश्ती पार मुस्तफा के नूर की बरकत से लगी, इब्राहिम अलैहि सलाम पर आतश गुजार हुई हजरत मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर की बरकत से, इस्माइल अलैहि सलाम की कुर्बानी मुंतवी हुई वो भी नूरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से। और बिरादरान दीनदार फिर देखिए, ये तो हुजूर की जात है, हमारा ये अकीदा है कि हुजूर की जात नूर भी है, हुजूर बशर, जो हुजूर को नूर ना माने वो भी मुसलमान नहीं रहता।
रहता, और जो हुजूर को बशर न माने वो भी मुसलमान नहीं रहता। नूरानियत भी हुजूर का लिबास है, बशरियत भी हुजूर का लिबास है। आप कहेंगे कि हकीकत मोहम्मद अरबी क्या है, आप तुम्हें हदीस बताता हूँ। हजरत अबू बकर सिद्दीक बारगाह रिसालत के अंदर हाजिर होते हैं, जो यारे मिजार भी है, जो यारे गार भी है, हुजूर नहीं कर सकता। मैं सिर्फ बयान करके इजाजत चाहूंगा, नामे मोहम्मद का कमाल क्या, जाते मुस्तफा को एक तरफ रख दो, जिसे सिद्दीक अकबर नहीं समझ सके, मैं 14 सदियों के बाद क्या समझ सकता हूँ, तुम क्या समझ सकते हो। मैं सिर्फ नाम मोहम्मद की बरकत तुम्हारे सामने रखना चाहता हूँ। अल्लाह का एक जाती नाम है, अल्लाह के मुफस्सिरीन ने लिखा है, इब्ने जौज़ी ने लिखा है, अल्लाह के 3000 सिफाती नाम, अल्लाह के 3000 सिफाती नाम है। इसी तरह उलमा ने लिखा है कि हुजूर के भी 3000 सिफाती नाम है, लेकिन अल्लाह का एक जाती नाम है, और वो क्या है, अल्लाह। ये अल्लाह का जाती नाम है, जिसके अंदर सारी खूबियों का कमाल अगर कहना हो, सारे उलमा सूफिया कहते हैं कि जो इसमे आज़म है वो भी अल्लाह है, यही इसमे आज़म है, यही इसमे आज़म है। और हुजूर का एक जाती नाम है, वो है मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब देखिए ममास्कत देखिए, मैं आपके सामने बयान करना चाहता हूँ, अल्लाह का नाम है अल्लाह, उसके अंदर भी 4 लफ्ज़ हैं, अल्लाह के नाम के अंदर भी 4 लफ्ज़ हैं, और हुजूर का जाती नाम है मुहम्मद, हुजूर के नाम के अंदर भी 4 लफ्ज़ हैं। अब जो कहते हैं ना कि तुम हुजूर को खुदा से मिला देते हो, आप देखो खुदा कैसे मिला रहा है अपने महबूब को अपने साथ, कि अल्लाह ने अपने नाम के जाती नाम के अंदर भी 4 लफ्ज़ रखे, हुजूर के जाती नाम के अंदर भी 4 लफ्ज़ रखे, और आगे कमाल देखिए, अल्लाह के नाम के ऊपर भी नुक्ता नहीं है और मोहम्मद के नाम के ऊपर भी नुक्ता नहीं है, अल्लाह के नाम के ऊपर भी नुक्ता नहीं है, मोहम्मद के नाम के ऊपर भी नुक्ता नहीं है। आप चले जाइए इमाम आले सुन्नत जिनके अंदर हरफुल आदाद एक इल्म होता है, इनकी बहुत बड़ी अहमियत है, जो इस इल्म से आगाह नहीं है वो इल्म तफसीर भी नहीं पढ़ सकता, इल्म फिका भी नहीं पढ़ सकता, और इल्म मंतक भी नहीं पढ़ सकता। ये बहुत बड़ा इल्म है। अब इल्म मंतक हरफुल आदाद के अंदर चले जाए, अल्लाह के आदाद बनते हैं 66 अल्लाह के, अल्लाह जनाब से इसके आदाद बनते हैं 66, और हुजूर के जो आदाद हैं वो बनते हैं 92। हुजूर के नाम मोहम्मद के जो आदाद हैं वो 92 बनते हैं। अब हरफुल आदाद इल्म रखने वाले वो जानते हैं, पहले लफ्जों को ज़र्ब दी जाती है फिर उन्हें जमा दिया जाता है। अब अल्लाह के आदाद को ज़र्ब दीजिए, 6 × 6 = 36, और 6 × 3 = 9। अब हुजूर के नाम के आदाद को ज़र्ब दीजिए, 9 × 2 = 18, 8 × 1 = 9। अल्लाह के आदाद का हस्ब ज़र्ब भी 9 बनता है, और मोहम्मद के आदाद का हस्ब ज़र्ब भी 9 बनता है। अब देखिए उलमा कहते हैं कि इल्म उल आदाद के अंदर कामिल तरीन लफ्ज़ जो है ना, कामिल तरीन हिस्सा है वो 9 का है। 9 का हिस्सा कभी टूटता नहीं है, गिनती के अंदर सारे हिस्से टूट जाते हैं, 9 का हिस्सा कभी नहीं टूटता। वो कैसे, 9 को 2 से ज़र्ब दे 18 बनता है, 8 × 1 फिर 9 बन जाता है, 9 को 3 से ज़र्ब दे 27 बनता है, 7 × 2 फिर 9 बन जाता है, 9 को 4 से ज़र्ब दे 36 बनता है, 6 × 3 फिर 9 बन जाता है, 9 को 5 से ज़र्ब दे 45 बनता है, 4 × 5 फिर 9 बन जाता है, 9 को 6 से ज़र्ब दे 54 बनता है, 5 × 4 फिर 9 बन जाता है, 9 को 7 से ज़र्ब दे 63 बनता है, 6 × 3 फिर 9 बन जाता है, 9 को 8 से ज़र्ब दे 72 बनता है, 7 × 2 फिर 9 बन जाता है, 9 को 9 से ज़र्ब दे 81 बनता है, 8 × 1 फिर 9 बन जाता है, 9 को 10 से ज़र्ब दे 90 बनता है, 9 और 0 को मिलाए फिर 9 बन जाता है। अल्लाह ताला बताना चाहता है हरफुल आदाद के अंदर जिस तरह 9 का हिस्सा कामिल है, कायनात के अंदर मोहम्मद की जात कामिल है। इसलिए अगर कोई जिक्र मुस्तफा करता है तो वो ये फख्र ना करे कि मैं जिक्र मुस्तफा करता हूँ सरकार के जिक्र को गलती मिल गई है, बल्कि उलमा कहते हैं सरकार के जिक्र के बारे में तो खुदा फरमा
तबाह करना शुरू कर दे। इसलिए किसी पंजाबी के शाह ने बड़ी खूबसूरत बात की थी, वो कहता है मेरिया हमदा नाता तो बहुत उतार मकान मोहम्मद है, मेरिया हमदा नाता तो बहुत उतार मकान मोहम्मद था, मैं अपने शेर से ज्यादा वहां लै लै के नाम मोहम्मद था, मैं अपने शेर से ज्यादा वहां लै लै के नाम मोहम्मद था। और उर्दू शायर ने बड़ी खूबसूरत बात की है, वो कहते हैं मेरे होठों और मेरे हाथों से खुशबुएं जाती हैं, मेरे होठों और मेरे हाथों से खुशबुएं जाती नहीं। वजह बयान करता है क्योंकि मैंने नामे मोहम्मद लिखा बहुत और चूमा बहुत। खुशबू जाने की वजह क्या है न जाने की, ये कि मैंने नामे मोहम्मद को लिखा बहुत है और चूमा बहुत है। इसलिए और मोहम्मद का मैंने क्या है, मोहम्मद इसका मैंने ये अनमुंजक उठाइए, वो कहते हैं कि जिसकी बार बार तारीफ की जाए, हर लम्हे तारीफ की जाए, हर वक्त तारीफ की जाए उसे मोहम्मद कहते हैं, हर वक्त जिसकी तारीफ की जाए, हर लम्हे जिसकी तारीफ की जाए। अब तुमसे कोई सवाल करे कि तुम मोहम्मद अरबी की हर वक्त तारीफें क्यों करते हो, तो उसे ये बता दो कि लफ्ज मोहम्मद का मैंने ये बनता है, मोहम्मद होता ही वो है जिसकी हर लम्हे तारीफ की जाए, जिसकी हर फिक्र तारीफ की जाए, हर महफिल के अंदर तारीफ की जाए। इसलिए हम कहते हैं सदाए दरूदों की आती रहेगी, सदाए दरूदों की आती रहेगी, जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा। अरे खुदा आले सुन्नत को आबाद रखे, मोहम्मद का मीलाद होता रहेगा। और ग्राहकाने की वकार कोई कहता है तो कहता रहे, उसे एक पैगाम तो हम मांगते हैं अहमद के, वो दाता है हमारा, हम मांगेंगे उसी से कि वो देता है प्यारा। और दर शोर मचाते हैं ये मुनकर तो मचाए, आप आगे सगा कम न कुने रिश्ते डारा। और मेरे आला हजरत ने कही कहा था ना कि मंगता तो है मंगता, अरे कोई शाहों में दिखा दो जिसको मेरी सरकार से टुकड़ा न मिला हो। और इकबाल बोल पड़े, वो कहते हैं लोगों मोहम्मद की जात के बारे में तुम पूछना चाहते हो, उसने यूसुफ तमे ईसा जद पैदा दारी आके कुबा हमा चरण तू तनहा दारी। इकबाल कहते हैं कायनात हुस्न फैली हुई, कहीं यूसुफ की शक्ल के अंदर, कहीं ईसा की शक्ल के अंदर, कहीं मूसा की शक्ल के अंदर, कहीं आदम की शक्ल के अंदर, कहीं नूह की शक्ल के अंदर, कहीं फूलों की शक्ल के अंदर, कहीं गुलाब की शक्ल के अंदर, कहीं चमेली की शक्ल के अंदर, कहीं नबातात की शक्ल के अंदर, कहीं जबातात की शक्ल के अंदर, लेकिन ये सारा हुस्न फैला हुआ है। उसने कायनात जब फैली तो नामहदूद थी, लेकिन जब सिमटी तो फकत मोहम्मद होके रह गई, जब सारी कायनात का हुस्न समेटा गया तो जाते मुस्तफा बन गई। और फिर आला हजरत ने तो कमाल कर दिया, आशिकों के इमाम है ना, जो आशिक बात करता है कलम तोड़ के करता है। आला हजरत कहते हैं उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंकुश पे जना, उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंकुश पे जना, अरे सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। और फिर हजरत आप नकाबत करते हैं शेर से, आपका दाव क्या है, आप नाखान है। आपकी तवज्जो के लिए एक बात करना चाहता हूं, आला हजरत का ये शेर एक तरफ और उर्दू की सारी नात की शायरी एक तरफ, सारी नात की शायरी एक तरफ, इस शेर का हुस्न ज्यादा है, इस शेर की खूबसूरती ज्यादा है। वो कैसे मैं अर्ज करता हूँ, आपको इनको बात समझ आ गई, आपको शायद नहीं आई। आला हजरत ने कहा उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंकुश के दरम, एक वाक्य बयान किया, लेकिन वो चाहिए ये था शेर का वजन तब रहता था कि शेर को इधर उसने यूसुफ की बात होती, इधर उसने मुस्तफा की बात होती, लेकिन आला हजरत ने कहा कि उसने यूसुफ का मुकाबला मुस्तफा के हुस्न से नहीं हो सकता। उधर रखा उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंकुश के दरम, इधर कहते हैं सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। अरे उसके यूसुफ सामने आए तो क्या करती है, मोहम्मद का नाम सामने आए तो सर कट जाते हैं। ये कमाल है शेर का, ये हुस्न है। फिर बड़ी खूबसूरत बात की आगे, उसने यूसुफ और नामे मोहम्मद की तकलीफ दे होगी, आगे फरमाते हैं उसने यूसुफ पे कटी। एक दफा का जिक्र, एक दफा का जिक्र है कि कट चुकी, अब दोबारा वाक्य नहीं हुआ, लेकिन इधर आगे फिर हाल जारी का जो है सूत्रा इस्तेमाल किया, उधर कटी माजी का, इधर फिर हाल जारी का, कहा सर कटाते हैं आज भी, अगर आपकी नामूस का नाम आ जाए तो लोग सर कटा देते हैं। फिर कहते हैं उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंकुश के दना, एक तरफ है अंकुश
वो कहते हैं हुस्रे यूसुफ वाकई ही कमाल का था, लेकिन किसी मिस्र के मर्द ने उंगलियां नहीं कटवाई, किसी मिस्र के मर्द ने उंगलियां नहीं कटवाई। औरतें तो वैसे भी याद गुजार हुआ करती है, जल्द कुर्बान हो जाती है, जल्द फरेख्ता हो जाती है, बात तो मर्दों के फैसले की है। उसने यूसुफ का कमाल यह है कि उसको देखकर मिस्र की औरतें उंगलियां कटाती है, लेकिन मोहम्मद के नाम का कमाल यह है कि अरब के नौजवान तेरे नाम पर सर कटा देते हैं। मेरा हजरत कहते हैं उंगलियां कटाना आसान है, उंगलियां कट भी जाए तो आदमी जिंदा रह जाता है, यहाँ तो लोग सर कटा देते हैं, पता भी होता है मर जाएंगे, लेकिन वो कहते हैं सब कुछ खत्म हो जाए लेकिन आपकी नामूस को जिंदा रखना है। उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंकुश के दमा, अरे सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्द आने अरब। और बात कितनी भी तरीन की जाए, उलमा ने कुरान के अंदर यह फैसला लिखा है, वो कहते हैं कायनात की सारी दरख्तों को कलम बना दिया जाए, कायनात के सारे दरख्तों को कलम बना दिया जाए और कायनात के सारे समुद्रों को स्याही के अंदर तब्दील कर दिया जाए। वो कलम भी खत्म हो सकते हैं, वो स्याहियां भी खत्म हो सकती हैं, लेकिन मोहम्मद अली की तालीम खत्म नहीं हो सकती है। ये उलमिया का मुतफिका फैसला है। लेकिन मैं अपने मुर्शिद कामिल पीर मीर अली शाह साहब की बात पर अपनी बात खत्म करूंगा। पीर मीर अली शाह साहब बैठे हुए थे, आलम भी थे, वलिए कामिल भी थे, मुहद्दस भी थे, वलिए कामिल भी थे, मुजद्दद भी थे, वलिए कामिल भी थे। एक शख्स आ गया, उसने कहा हुजूर आपका तल्लुक अहले सुन्नत से है, आप कहते हैं वक्त वहां से मुराद के है मुस्तफा, आला हजरत ने भी कहा है वक्त वहां से मुराद के है मुस्तफा है, वल्लैह से मुराद दूसरे मुस्तफा है। हमें यह बताइए कि यह बात कहां तक सच है। कुछ लोग कहते हैं वक्त वहां से मुराद क्या रास्ता वक्त है और वल्लैह से मुराद रात का वक्त है। पीर मीर अली शाह साहब दारों का तार होना शुरू, आशिक था, आशिक था ना, दिल तड़प गया। कहते हैं यार अकीदा तो मेरा भी यही है कि मैं दुआ से मुराद के रहे मुस्तफा है, मल्ला से मुराद दिल से मुस्तफा है। कहा फिर हुजूर रोते क्यों है? कहा इसलिए कि तुम्हें यकीन के साथ नहीं बता सकता क्योंकि वो चेहरा मैंने देखा नहीं है, वो जुल्फ मुस्तफा नहीं देखी, वो चेहरा मुस्तफा नहीं देखी, तो यकीन के साथ कैसे कह सकोगे? तो नमाज से सुना है, पढ़ा है किताबों के अंदर, देखा तो नहीं है। उस वक्त हुजूर के फिराक में बेताब किया तो एक नात लिख दी, आज सिख में तेरा नहीं मिले, क्यों दिलड़ी उदास, ये नात फिराक के अंदर लिखी। पीर मीर अली शाह की आंख लगी, आंख लगी तो मदीने का ताजदार आ गया। और ये यकीन रखिए आता कश्मीर लाते हैं बयान कर रहे थे, हमारी निगाहें इस काबिल नहीं है कि सरकार को देख सके, जिन निगाहों को ये लज्जत मिलती है। मैंने सीरत हौस पाक के अंदर पढ़ा है, आप खुतबा दे रहे हैं, खुतबा हर लाखों का इस्तेमाल हौस पाक तकरीर कर रहे हैं, इतने में क्या होता है कि आप मिंबर से नीचे जलवा जाते हैं, हाथ बांध के खड़े हो जाते हैं, लोग हैरान है जुम्मे का खुतबा है, हौस पाक कभी रुके नहीं, बड़ा फसीह और बलीन खुतबा देते हैं, चंद में आंसू बहाते रहे खड़े रहे, फिर मेंबर में चढ़ के खुतबा देना शुरू कर दिया। मुरीदीन ने कहा हुजूर क्या हुआ था? कहा तुम्हें नहीं पता चला आज मेरी तकरीर का कोई ऐसा रंग हो गया था कि सरकार को चल के आ गए थे और सरकार के अदब के लिए मुझे मेंबर छोड़ना पड़ा था, अब सरकार तशरीफ लेकर गए हैं तो मैंने खुतबा मुकम्मल किया है। और पीर मीर अली शाह साहब ने भी जब देखा ना सुबह हो जाती है और थे चिश्ती बुजुर्ग, हम तो चिश्ती हैं भाई, हम तो कवाली भी सुनते हैं, हम तो हमारा तो यह अकीदा है कि नचिया यार मनाइए तो मना ली, सुबह हुई तो वाइफ की कैफियत थी। कहा किधर गया वो सवाल करने वाला, जरा उसे बुला कर बुलाओ। कहा हुजूर क्या हो गया? कहा आज हमने तफसीर पढ़ ली है, पर तो आज की तफसीर पढ़ ली है, पर लैल की तफसीर पढ़ ली है। मोहब्बत रसूल रखने वालों मैं तुम्हें ये दर्श देता हूँ कि किसी मुर्शिद कामिल के हाथ के अंदर हाथ देना, ये मुर्शिद तुम्हें रसूल तक पहुंचा देगा, वो रसूल तुम्हें खुदा तक पहुंचा देगा। हमारे भटकने का तरीका ये है कि हमने और या की महफिल को छोड़ दिया है, तरह तरह के लोग हमें भड़का कर ले जाते हैं। तरीका वही सही है जो दाता अली हजवेरी का था, जो पीर मीर अली शाह का था, जो आला हजरत का था, जो बाबा फरीद का था, तरीका वही है। पीर मीर अली शाह ने कहा अरे आज ऐसे
میں نہیں بتاؤں گا تفصیل، آج مسجد کے اندر نہیں بتاؤں گا، قوالوں کو بلاؤ، انہیں کہو کہ تم سر چھیڑو، میرا عشاء قوالی کرے گا۔ جب قوال آ گئے، کہا سوال کرنے والے تم نے کیا پوچھا تھا؟ آج کیا آتا؟ میں نے پوچھا تھا کہ وہ دعا سے کیا مراد ہے، وہ لیب سے کیا مراد ہے، کہا کر تب یقین کے ساتھ نہیں جا سکتے تھے۔ آج سنو، میں نے دیکھا ہے مجھے جب تو بدر شاہ چھانیں گے، اور مجھے چمک کی لاکھ نورانی ہے، کالی درست کیا سمستانی ہے، مخمور کیا ہے مد بھریاں، سبحان اللہ ما اجمل کا ما اکمل کا ما اکثر کا، اور کتے میری علی کتے تیری سنا پھر میں نے کہا حضور اگر ایک آیت کی یہ تشریح ہے تو ہم حضور کی تعریف میں کھاتے ہوں۔ سچی بات ہے، مسلسل محفلوں میں میرے گلے کا یہ گڑ اپنے زور پر بول رہا ہوں، لیکن میرے گلے کا یہ، لیکن میرا یہ عقیدہ ہے کہ اگر گلا بند بھی ہو ذکر مصطفیٰ شروع کیا جائے تو کھل جاتا ہے، کیونکہ ہمیں زبان سرکار کے ذکر کی وجہ سے ملی رہا۔ حضرت نے کہا زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و متا تمہارے لیے، چلین و چلا تمہارے لیے، بنے تو جہاں تمہارے لیے، اور ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، تو یہ تو سب کچھ سرکار کے لیے ہے، ہم کیا پیش کر سکتے ہیں؟ لیکن پیر میر علی شاہ صاحب نے کہا کہ بیٹے اگر تھک جاؤ، اگر تمہارا علم جواب دے جائے، بات ختم کرنا چاہو تو کیا کہا کرو، اور میں بات ختم کر رہا ہوں۔ پیر میر علی شاہ صاحب نے کہا اتنا کہہ دیا کرو، کوئی مصر